क्या आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया ने कभी पक्षियों के खिलाफ युद्ध छेड़ा था और पक्षी जीत गए? 1932 में ऑस्ट्रेलिया एक अजीब समस्या से जूझ रहा था। 20,000 ईमू पक्षियों ने खेतों पर हमला कर फसलें बर्बाद कर दीं। सेना मशीनगनों के साथ इन उड़ानहीन पक्षियों से लड़ने आई, लेकिन ईमू बहुत चालाक निकले। उन्होंने सैनिकों से बचने के लिए तेज दौड़ लगाई, गोलियों को चकमा दिया और छोटे-छोटे समूहों में बंट गए। हफ्तों की इस अफरा तफरी के बाद सेना ने हार मान ली। ईमू को रोक पाना असंभव था और यह युद्ध इतिहास में एक मजाक बन गया। आज यह प्रकृति की ताकत और पक्षियों को कम आंकने की भूल का सबक है। इतिहास की अजीबो गरीब कहानियों में रुचि है? ऐसे और मजेदार किस्सों के लिए हमें फॉलो करें।